खेलने लगा हूँ। देखते हैं सामने कैसा बंदा आता है और उसको मैं कैसा मारता हूँ। बस शॉटगन ले लिए, डबल शॉटगन और डेजर्ट ईगल। पहले राउंड में चलते हैं और उस पर रश करते हैं और जिसको मारने की फुल कोशिश करेंगे। आता है तो हेडशॉट खा के ही जाएगा। आर हमजा, ओके ब्रो, आई विल हेट यू, आई विल आता ही है, दिखा लिया सर ये इसने तो। चलते हैं अंदर और चलते हैं अंदर बंदे के पास और कवर में डाल अब प्लस कर देते हैं। वो उसने फ्लैशबैंग पहन दिया गाइस, वो भी वहाँ खड़ा प्लस कर देते हैं। उसकी फर्स्ट पार्टी भी खत्म मगर उसने मुझे मार दिया गाइस। यूएमपी और एसडी है, आगे जाके इस पे रश करके इसको कर देंगे। मारते हैं तो यहाँ से चलते हैं आगे को। बंदा करते हैं डैमेज या लोकल का यहाँ चलते हैं। चलो कर दिए गाइस, हमने कर दिया उसे खत्म। ये आया हेडशॉट और इसी के साथ ये राउंड हमने कर दिया है फिनिश। और ये दिखाई इसको मुंह में। नेक्स्ट राउंड में आ गए हम। डबल AWM लिया उसने। अब चलते हैं आगे। फ्लैश फ्रीज फैन के उसके डैमेज करेंगे 150 का और फिर 150 का AWM की डैमेज पड़ता ही है। इसको खत्म। ये किया फ्लैश फ्रीज को ऑन और ये किया फ्लैश फ्रीज को फेंक दिया मैंने इसको। ये हुआ वो 50 का डैमेज। अब क्या करते हैं गाइस, अभी हम चलते हैं। बंदा कहाँ पर है? ये राउंड जीत गए गाइस हम इसी के साथ। अब नेक्स्ट राउंड में फिर से डबल AWM में 4 राउंड हो गए उसके। फ्लैश फ्रीज निकालता हूँ और नहीं है, ये नजर ही नहीं आ रहा फ्लैश फ्रीज कहाँ है। निकालता हूँ फ्लैश फ्रीज। अब फिर से हम भी फ्लैश फ्रीज पहनते हैं। फ्लैश फ्रीज बंदा करने आ गया। हमने किया हमें डैमेज मार दिया। अब चलते हैं हम नेक्स्ट राउंड में। नेक्स्ट राउंड में एक्स में प्लस डेजर्ट ईगल। तो बंदे की तरफ आ रहा है, बंदा ऊपर। हम भी चलते हैं ऊपर। हम भी ऊपर। बंदा आता है तो उसको करेंगे डैमेज। उसने बहुत गंदा डैमेज करी। यहाँ पे ताकि वो आ ना सके। यहाँ से निकलते हैं पीछे क्योंकि वो फ्लैश फ्रीज पहनने वाला है। गाइस दैट्स अ ब्रिलियंट गेम। आप चलते हैं इधर। किया डैमेज। ओए हेडशॉट मार दिया गाइस, उसने हेलमेट दिखा दिया। अब नेक्स्ट में आ गए हम। यहाँ पे चलते हैं इस साइड पे ऊपर। चलते हैं यहाँ पे। बंदा किधर है? बंदा निकलेगा यहाँ से। ये निकलेगा गाइस इसी के साथ हो चुका है। बुया बुया बुया